मेरी पत्नी दौड़ते हुए मेरे पास आई और आके मेरे गले लग गई और फिर बोलती है, ये आपके दिल से चुर चुर की आवाज क्यों आ रही है? मैंने बोला, है भगवान, लगता है तूने मेरा बीड़ी का बंडल तोड़ दिया। अब 20 रुपए कौन देगा बीड़ी के? तेरा बाप देगा। साली कमीनी औरत।